तो जुमा की नमाज को अल्लाह के नबी ने बहुत अहम करार दिया और इरशाद में बड़े दुख के साथ ये हदीस बयान कर रहा हूँ। मेरे नबी ने फरमाया जो 3 जुमे मुसलसल छोड़ देता है वो मेरी मिल्लत से खारिज हो जाता है, मेरी उम्मत से खारिज हो जाता है।